अमेरिका के खुले घास के मैदानों में एक ऐसा शिकारी घूमता है जो दिखने में भेड़िया लगता है, लेकिन है उससे भी ज्यादा रहस्यमयी। ये है मैनर्ड वुल्फ, जिसकी टांगें करीब 4 फुट तक लंबी दिखती हैं, जैसे घास के ऊपर तैरता हुआ साया। रात में इसकी अजीब डरावनी आवाज सुनकर आसपास सन्नाटा छा जाता है। लाल भूरे शरीर और काली टांगों वाला यह अकेला शिकारी इतनी खामोशी से चलता है कि आपको पता भी नहीं चलेगा, और जब दिखेगा तब तक शायद बहुत देर हो चुकी होगी।